न्यू पेटीएम कैम्प में आ गया। ठीक है, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर देख लो लिंक पर क्लिक करना। ठीक है, लिंक पर क्लिक करते ही आप लोग को इस वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर देना। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर रेफर कोड डाल देना। ठीक है, रेफर कोड डालने के बाद यहाँ पर स्क्रीनशॉट एक ले लेना। ठीक है, तो रेफर कोड डालने के बाद यहाँ पर साइन अप कंप्लीट कर देना। ठीक है, साइन अप कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल एक स्क्रीनशॉट ले लेना। ठीक है, तो प्रोफाइल स्क्रीनशॉट लेने के बाद फिर से यहाँ पर आ जाना। ठीक है, यहाँ पर आने के बाद आपका तो यहाँ पर आपका जो पेटीएम नंबर एवं आपका जो रेफर कोड स्क्रीनशॉट एंड प्रोफाइल स्क्रीनशॉट यहाँ पर अपलोड कर देना। ठीक है, तो अपलोड करते ही विद इन 24 घंटे के अंदर आप जो पेटीएम नंबर दिए हो उस पर 20 रुपीज़ का पेटीएम कैश मिल जाएगा। ठीक है, पेमेंट का कोई प्रॉब्लम होगा तो मेरे से कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं आपका पेमेंट क्लियर कर दूंगी।